नमस्कार मित्रों, आपका स्वागत है हमारे चैनल जिज्ञासा पर। दोस्तों, आज हम बात करेंगे उस चीज़ की जो जिसको ये बीमारी होती है उससे तो कम परेशानी होती है, लेकिन दूसरे को बहुत ज़्यादा परेशानी होती है। लेकिन खैर, मनुष्यों की अभी हम बात नहीं कर रहे। अभी हम बात कर रहे हैं कि क्या जानवर भी खर्राटे लेते हैं। मतलब अगर शेर अगर ऐसे सो रहा है, ये मान लीजिए शेर सो रहा है, तो क्या वो भी खर्राटे लेगा? ये शेर के दांत हैं, आपको समझ में नहीं आ रहा वैसे बता दिया। तो क्या वो भी खर्राटे लेगा? क्या जानवर भी खर्राटे लेते हैं? ऐसा जिनके यहाँ पालतू जानवर है उन्हें काफ़ी हद तक पता है कि जानवर भी खर्राटे लेते हैं। पहले तो चलिए आपको ये बताते हैं कि हम खर्राटे लेते ही क्यों। खर्राटे लेने की वजह है दोस्तों, पहली बात तो एक बात बता दूं, केवल मैमल्स यानी केवल स्तनपायी जीव ही जो बच्चे पैदा करते हैं वही खर्राटे ले सकते हैं, और खर्राटे और जानवर नहीं लेते। खर्राटे लेने की वजह क्या है? वजह सीधी सादी सी है, आपकी सांस में रुकावट हो रही है, हवा रुक के आ रही है, रुक के आ रही तो वो आवाज़ कर रही है। पर ये ऐसा नहीं है हर समय खर्राटे कोई नहीं लेता। जागे हुए कौन खर्राटे लेता है? इसका मतलब क्या है कि जब आप सो रहे हैं तब भी इसे टाल सकते हैं। अगर आप सही से इसका इलाज करें तो आप इसे टाल सकते हैं, ऐसा भी है। खैर, खर्राटे लेने की वजह काफ़ी हो सकती हैं। एक तो ये कि आपके मुंह का ये जो ऊपर का तालू है, ऊपर का ये देखिए चित्र में, ये तालू थोड़ा बड़ा हो तो सांस आने के लिए यहाँ पे जगह ज़रा कम बनती हो। आपके जो सांस का पाइप जाता है उस नलिका, उसमें जगह उसे कम मिलती है, तालू की थोड़ी सी भी कम मिलती होगी, तो क्या होगा? आपके सांस रुक के जाएगी। कार्टून फिल्मों में बड़ा अच्छे तरीके से दिखाया जाता है, वहाँ पे ऐसे खर्राटे लेने को बड़े मजाकिया तौर पे दिखाया जाता है, ऐसी आवाज़ें निकाल के खर्राटे लेने को दिखाया जाता है। यहाँ पे ये वजह हो सकती है। दूसरी वजह ये हो सकती है कि आपकी जीभ थोड़ी मोटी हो, थोड़ी सी मोटी होगी तो जब आप इसे मुंह के अंदर करेंगे तो थोड़ी सी पीछे जाके छुएगी, और फिर वही होगा कि सांस लेने का आपका रास्ता थोड़ा सा रुकेगा। या फिर आपके गले में कोई ऐसी समस्या हो गले की, या तो कोशिकाएं थोड़ी बढ़ी हुई हैं, या फिर टॉन्सिल हो गले में, तो भी आपको खर्राटे आप ले सकते हैं। इतनी वजहें हैं खर्राटे लेने की। मोटापा भी एक वजह होता है, आपको बताऊं, क्योंकि मोटापे होने पे आपके अंदर का मांस भी थोड़ा होगा ज़्यादा, है ना, या फिर यहाँ पे कहीं ना कहीं थोड़ा अतिरिक्त मांस होगा, तो जाहिर सी बात है फिर वो आपके सांस लेने के रास्ते में आएगा, और जब सांस लेने के रास्ते में आएगा तो आपको खर्राटे आप लेंगे। लेकिन जानवरों में आप देखो कि पालतू जानवरों के खर्राटे बहुत सुनाई पड़ेंगे, और जो चिड़ियाघर में जानवर पाले जाते हैं उनके भी खर्राटे सुनाई पड़ते हैं। चिड़ियाघर के जानवर जो पाले जाते हैं उनके साथ वही समस्या जो मैंने आपको बताई कि वो पाल लिए जाते हैं, और चिड़ियाघर में वो जानवर जो होते हैं, खाना वाना उन्हें पूरा टाइम पे मिल जाना है, ना शिकार पे जाना है, ना कुछ करना है। तो ये शेर महाशय क्या होगा? शेर महाशय तो फिर जाहिर सी बात है फिर मोटे हो ही जाएंगे, और जब मोटे हो जाएंगे तो फिर इनके साथ वही समस्या आ सकती है, तालू वाली जो मैंने आपको बताई, सांस का रास्ता रुकेगा, और ये खर्राटे ले सकते हैं। और जानवरों के बारे में भी जो चिड़ियाघर में खर्राटे लेते हैं उनके बारे में भी यही सच है, बड़े आराम का वातावरण होता है। वैसे खर्राटे आनुवंशिक पीछे से आए हुए भी हो सकते हैं। आपके परिवार में पीछे कोई समस्या रही हो तो हो सकता है आपको भी समस्या हो, क्योंकि वो समस्या शरीर की बनावट से जुड़ी है। भाई जो खर्राटे लेते हैं पीछे कारण उनका उनमें से एक हो सकता है, लेकिन उससे जुड़ी है, मतलब वो कारण आपके साथ भी हो सकता है। तो आनुवंशिक खर्राटे भी होते हैं। पालतू जानवर भी यही होता है दोस्तों, जो जू के जानवर होते हैं, चिड़ियाघर के जानवर होते हैं, पालतू जानवर भी यही होते हैं। वो मजे में होते हैं, उनको कोई जिंदगी में कोई तनाव टेंशन तो होती नहीं। सुबह खाना मिल जाना है, शाम को खाना मिल जाना है, मालिक ने प्यार से पुचकारना है, उनके आसपास लौटते घूमते रहना है, तो उन्हें कोई ऐसे। लेकिन जंगल के जीवों की बात कुछ और होती है। जंगल के जीवन इतना आसान नहीं होता दोस्तों, जैसा कि पालतू जीवों का या चिड़ियाघर के जीवों का जीवन होता है, वैसा जंगल के जीवों का नहीं होता। उनके लिए तो हर कदम पे खतरा है, जहाँ जाएंगे वहाँ पे एक खतरा उनके लिए इंतज़ार कर रहा होता है। तो ऐसे में उन्हें ये सांप मैंने सिर्फ खतरे के तौर पे बनाया, सांप को खर्राटे सांप नहीं लेता, कभी आप गलत न समझिएगा। तो उन्हें सजग रहना पड़ता है
बिल्कुल चौकन्ना रहना पड़ता है, और ना तो वो मोटे हो पाते हैं ना वो आराम तलब हो पाते हैं। इसलिए खर्राटे लेने की उनकी संभावना नहीं के बराबर होती है। वैसे मैं आपको एक बात और बता दूं, खर्राटे लेने की संभावना दोस्तों उन लोगों की ज़्यादा होती है जो पीठ के बल सोते हैं, उनकी संभावना ज़्यादा होती है। पीठ के बल सोने में क्या होता है कि आपका ये जबड़ा, जब अगर आप मुंह बंद करके नहीं सोते तो जबड़ा खुल के नीचे को गिरने के लिए होता है। तो ये जबड़ा खुल के जब नीचे को गिरता है, काफ़ी सारी हवा मुंह से भी जाती है, और फिर क्या होता है कि ये हवा आपके खुले जबड़े के वहाँ जिस रास्ते से जाती है वहाँ पे जरा सा भी कोई अवरोध हुआ तो ये काफ़ी आवाज़ करती है। तो अगर आप पीठ के बल सोते हैं तो भी आपको खर्राटे लेने की संभावना ज़्यादा बन सकती है। वैसे एक बात मैं और बताऊं, खर्राटे का इलाज है। अगर आपको खर्राटे आप लेते हैं तो आप इसे न समझें कि ये तो सामान्य सी बात है, डकार छींक लेने जैसा नहीं है। ये एक ऐसी भयानक बीमारी नहीं है, लेकिन बीमारी है और आप इसका इलाज करवा सकते हैं, क्योंकि इससे आप तो दुखी नहीं हो रहे लेकिन आपके आसपास के लोग तो दुखी हो रहे हैं। ये तो खैर मनुष्य की बात थी। बात जानवरों की शुरू करी थी कि क्या जानवर भी खर्राटे लेते हैं। तो दोस्तों बात कहाँ जाके ख़त्म हुई? बात ये ख़त्म हुई कि हाँ, जानवर भी खर्राटे लेते हैं, लेकिन उनके खर्राटे लेने की परिस्थितियाँ विशेष होती हैं। पालतू जानवरों वगैरह में वो सामान्य क्यों होती हैं ये भी मैंने आपको बता दिया। ये देखिए प्यारी थी कैट रानी बनाई है मैंने, ये जो खर्राटे लेती है। लेकिन खर्राटे लेना पर जो बिल्ली की पर होती है वो अलग होती है, इसको भूलिएगा नहीं। और ये भी मत भूलिएगा कि हमारा चैनल जिज्ञासा आपको ऐसे तथ्य बताता रहेगा। फिर मिलेंगे मित्रों।